50 लाख की गाड़ी, 20,000 का टायर और भरोसा इस 50 रुपए की चिपचिपी रस्सी पर। पंचर वालों के लिए तो 2 मिनट का काम है, लेकिन सच कहो तो ये रिपेयर नहीं, टायर का मर्डर है। रोप पंचर सिर्फ इमरजेंसी के लिए होता है, इसे परमानेंट सॉल्यूशन समझने की गलती ना करें, क्योंकि हाई स्पीड में यही छोटा डैमेज एक्सीडेंट का कारण बन सकता है। इसका असल सोल्यूशन है एलॉय से टायर को उतार कर प्रॉपर डैमेज इंपेक्ट करके अंदर से प्रॉपरली सील किया जाता है। यही प्रोसेस टायर की स्ट्रेंथ को वापस लाता है। अगली बार 100-200 रुपए के चक्कर में मत पड़ना, रस्सी मत लगाना, प्रॉपर इंटरनल पेच लगवाना और जुड़े रहना आरएस मोटर्स, रूपा टायर्स, प्रतापगढ़ पर।